हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल फार्मा देवी। यहाँ मिलेगी आपको जानकारी और जांच भारी। आज हम कोल्ड एंड कफ के रिलेटेड एक प्रोडक्ट को रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है बेबी रब बाय ब्रांड विक्स। सो विक्स वेपर रब तो आपने बहुत इस्तेमाल किया होगा। ये कॉमनली यूज होने वाला प्रोडक्ट है हमारा। आपको मैं दिखाती हूँ ये वाला। ये सब ने बहुत इस्तेमाल किया है, हमारे पेरेंट्स ने भी हमारे लिए इस्तेमाल किया है। अब अच्छी बात यह है कि विक्स ने छोटे बच्चों के लिए स्पेसिफिक प्रोडक्ट इस कैटेगरी में निकाला है, जो कि ये है 3 मंथ्स एंड अबव बच्चों की एज के लिए इस प्रोडक्ट को यूज किया जा सकता है। और ये काफी हेल्पफुल रहता है बच्चे की कोल्ड एंड कफ की कंडीशन से रिकवरी में, एक सपोर्टिव मेडिकेशन के हिसाब से। ऑब्वियसली आपको और भी मेडिकेशंस की जरूरत पड़ती है बच्चों को कफ एंड कोल्ड की कंडीशन से रिलीफ पहुंचाने के लिए, बट ये एक बहुत ही अच्छा सपोर्टिव मेडिकेशन सिस्टम भी है। नाउ इसकी फॉर्मुलेशन की बात की जाए तो इसकी फॉर्मुलेशन और एडल्ट की फॉर्मुलेशन में डिफरेंस है। जो मेजर डिफरेंस है, इसमें जो बेस यूज किया गया है वो एलोवेरा एंड कोकोनट ऑयल का बेस यूज किया गया है। ये दोनों एजेंट्स ऐसे हैं जो कि स्किन पे बहुत ही सॉफ्ट और नॉन रिएक्टिव रहते हैं। ये बहुत लीस्ट रिएक्शंस क्रिएट करते हैं। उसके अलावा इसके अंदर जो यूज किया गया है इंग्रेडिएंट्स वो है लैवेंडर ऑयल एज ए फ्रेग्रेंस। लैवेंडर ऑयल बहुत ही सूदिंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है हमें। जब भी हम लैवेंडर ऑयल इनहेल करते हैं ये हम लोगों को एक रिलैक्सेशन प्रोवाइड करता है, बिकॉज द फ्रेग्रेंस इटसेल्फ helps us to feel more soothed and more calm. नाउ उसके अलावा जो इंग्रेडिएंट्स यूज किए गए हैं वो है यूकेलिप्टस ऑयल एंड रोजमेरी ऑयल। नाउ यूकेलिप्टस ऑयल एडल्ट के उसमें प्रोडक्ट में भी यूज किया जाता है। वो फॉर्मुलेशन हम बाद में डिस्कस करेंगे कभी किसी और दिन। बट इसमें यूकेलिप्टस ऑयल जो है इनहेलेंट करने से हम लोगों की कंजेशन, नेजल एंड चेस्ट कंजेशन दोनों में ही बहुत रिलीफ प्रोवाइड करता है। एक थोड़ा इफेक्ट देता है ऑफ म्यूकस की डायलेशन का। नो, डायलेशन इज बेसिकली, अगर आपको मैं और सिंपल समझाना चाहूँ, मतलब आपके कफ को थोड़ा सा डिल्यूट करके उसको आपकी बॉडी से रिलीज होने में हेल्प करता है। नाउ ये प्रोडक्ट एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि मैं अपने 2.8 इयर्स ओल्ड बच्ची के लिए भी इस्तेमाल कर रही हूँ काफ़ी समय से। जब वो 6 महीने की हुई थी तब से मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। नाउ इस पे क्लियरली मेंशन्ड है कि 3 महीने से अबव एज के बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। मैंने 6 महीने से यूज़ किया क्योंकि वो मेरी कॉल थी। नाउ 3 महीने से पहले जो छोटे हैं बच्चे, जो फर्स्ट 3 मंथ्स के एज में है, उन पे ये प्रोडक्ट नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, बिकॉज उनकी स्किन ज़्यादा परमिएबल होती है। हर चीज़ उनकी स्किन में बहुत जल्दी रिएक्शन और एब्जॉर्ब हो जाती हैं, और एलर्जीज और इरिटेशन बहुत जल्दी उनमें उभर के आ सकती है, तो उनके लिए सेफ नहीं रहता। सो ये बहुत ही क्लियरली मेंशन है कि ये बेबीज 3 मंथ एंड अबव के लिए ही है स्पेसिफिकली। नाउ इसमें एक और चीज़ जो बढ़िया बात है मुझे लगी कि इन्होंने इस प्रोडक्ट की जितनी भी लेबलिंग की इंफॉर्मेशंस है वो सिर्फ बॉक्सेस के बाहर ही नहीं, बॉक्स के अंदर जो पैकेजिंग है उस पर भी दे रखी है। बहुत बार होता है कि जब भी हम कोई प्रोडक्ट परचेज करते हैं हमारे बॉक्सेस हमसे लूज आउट होते हैं। मोस्टली लेबल और मोस्ट ऑफ द इंफॉर्मेशन ऑफ डायरेक्शन ऑफ यूजेस, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, यूजुअली बॉक्सेस पे दिया जाता है। नाउ इसमें बिकॉज इंटरनली भी इसमें दे रखा है तो ये एक अच्छी बात है। ये एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन के कैटेगरी में आता है, ना कि एक फार्मास्यूटिकल की कैटेगरी में आता है प्योरली। इसमें भी फार्मास्यूटिकल एजेंट्स यूज होते हैं फॉर प्रिपेयरिंग अ जेल लाइक कंसिस्टेंसी के लिए। आपको बेस बनाने के लिए फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ती है। देन आपको कुछ और इंग्रेडिएंट्स भी लगते हैं जिससे आप शेल्फ लाइफ बढ़ाते हो। सो यूज होते हैं, बट ये जब रजिस्टर किया जाता है तो ये एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन के कैटेगरी में रजिस्टर किया जाता है, इसीलिए ये एक फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन नहीं कहलाया जा सकता। नाउ अब मैं बात करती हूँ इसके प्राइस के बारे में। सो इसका जो प्राइस है वो काफ़ी रीजनेबल है। 50 ml की पैकेजिंग के लिए ये लोग चार्ज कर रहे हैं मैक्सिमम रिटेल प्राइस 149, जो कि इंक्लूडिंग टैक्सेस भी है। नाउ उसके अलावा अगर मैं बात करूँ, ये एक छोटी पैकेजिंग में भी आता है। सो आप चाहें तो एक छोटा पैकेज खरीद के ट्रायल बेसिस पे भी ले सकते हैं।
सेकेंडली इसकी एक्सपायरी डेट जो है वो ऑलमोस्ट 2 ईयर प्लस है, विच इज़ ऑल्सो अ गुड थिंग। सो ये लंबे समय के लिए आपके पास रह सकता है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। सो एक लंबी शेल्फ लाइफ प्रोडक्ट की यूजिबिलिटी और उसको कम्प्लीटली यूज़ करने की एबिलिटी को थोड़ा बढ़ा देता है, क्योंकि हर दिन हर रोज़ तो बच्चा बीमार नहीं पड़ते कि आपका ये प्रोडक्ट पूरा यूटिलाइज हो जाए। 2 साल से अबव की एक शेल्फ लाइफ देने से आपके लिए ही एक कंफर्टेबल पोजिशन में आ जाता है। नाउ इसमें बहुत अच्छे से क्लियरली मेंशन किया है कि ये कैसे इस्तेमाल करना है। यूजुअली इसको इस्तेमाल करने के लिए आप इसको बहुत जेंटली चेस्ट के फ्रंट एरिया में, चेस्ट के बैक की एरिया में, नेक की बैक में और थ्रोट के फ्रंट एरिया में यूज़ कर सकते हैं बच्चे को रिलीफ देने के लिए कंजेशन और नेजल कंजेशन एंड चेस्ट कंजेशन से। इवन आप बच्चे के पाँव के अगर बेस के नीचे, तलवे के नीचे लगाते हैं तो भी ये बच्चे के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव रहता है। इसको कभी भी आप ब्रोकन स्किन है कहीं पे, कहीं कटा हुआ है, कहीं बच्चे को पहले से स्किन फट रहा है, ऐसे स्किन के एरियाज में बिल्कुल मत लगाइएगा, क्योंकि ये बच्चे को बहुत ज़्यादा इरिटेशन या बच्चे को और कोई एलर्जिक रिएक्शंस ट्रिगर कर सकता है। ना ही आप इसको बच्चे के नॉस्ट्रिल के अंदर लगाइएगा या नॉस्ट्रिल के एकदम बाहर या फिर नोज के इस आउटर एरिया में या फिर आप बच्चे के हेड में लगाइए। किसी भी ऐसे एरिया को हमें अवॉइड करना चाहिए जहाँ पे एक्सीडेंटली बच्चा कहीं गलती से उसको आई में लगा दे या वो प्रोडक्ट आई में चला जाए या नॉस्ट्रिल के डीप इनसाइड चला जाए जहाँ बच्चे को और कुछ इरिटेशन हो जाए या फिर बच्चे के माउथ में चला जाए। सो हमें ऐसा कोई भी कंडीशन अवॉइड करना चाहिए जो कि एक्सीडेंटली बच्चे के किसी इन एरियाज के थ्रू बच्चे के अंदर जा सके बॉडी के। ये कंज्यूम करने के लिए नहीं है प्रोडक्ट, ये सिर्फ एक्सटर्नल यूज के लिए है। ये बहुत साफ तरीके से आपकी पैकेजिंग की बॉटल पे भी क्लियरली मेंशन करती है कंपनी कि इट इज ओनली फॉर एक्सटर्नल यूज। इसका मतलब ये किसी भी कैविटी के अंदर नहीं डालना है, ना कान में, ना नाक में, ना आंख में, ना मुंह के अंदर। ये सिर्फ बाहर इस्तेमाल करने के लिए है, वो भी स्पेसिफिकली चेस्ट के एरियाज में। नाउ मेरी खुद 2.5 साल की बेटी है, उसके लिए मैं ये प्रोडक्ट जब से वो 6 महीने की उम्र की है तब से इस्तेमाल कर रही हूँ, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है। इसको इस्तेमाल करने का मेरा जो तरीका है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप क्या कर सकते हैं, कॉटन का स्वैब लीजिए। उसको मैं यूजुअली एक ऐसे स्क्वायर पीस में रख लेती हूँ कि बच्चे की चेस्ट मेरी फ्रंट से और एक पीस चेस्ट बैक के लिए काट लेती हूँ। एक पीस, 2 पीसेस मैं उसके छोटे पाँव के नीचे लगाने के लिए भी कट करके रख लेती हूँ। पहले मैं उसको जेंटल मसाज देती हूँ चेस्ट पे, बैक पे, और वहाँ पे कॉटन प्लेस करके उसकी शर्ट वगैरह अच्छे से उसको टाइट कर देती हूँ। सिमिलरली पाँव के नीचे लगाने के बाद भी मैं 2 कॉटन के पीसेस रख के उसको सॉक्स और मोजे पहना के उसको अप्लाई करके सुला देती हूँ। उसके अलावा मैं यूजुअली नेक के एरिया में जब वो बिल्कुल डीप स्लीप में होती है सिर्फ तभी लगाती हूँ, क्योंकि अदरवाइज उसको कहीं पे भी लगाऊँ मुझे पता है कि वो हाथ लगा के अपने आसपास कहीं लगा के अपने आप को फालतू में एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। मेरा एक और प्रिंसिपल है कि मैं उसको यूजुअली सोते वक्त लगाती हूँ ताकि एक्सीडेंटली उसके हाथ कहीं पे भी लग के अपने मुंह या आंख में लगने के चांसेस थोड़े रिड्यूस हो जाते हैं जब वो नींद में लगाए। और सेकंड चीज़ ये भी है कि जब भी आप नींद में कोई एप्लीकेशन करते हो बच्चे को, तो उस एप्लीकेशन को भी थोड़ा समय मिलता है ज़्यादा एब्जॉर्ब होने का, ज़्यादा देर असर दिखाने का और बच्चे को ज़्यादा आराम देने का। जितना बच्चा सो पाता है लंबा, उतना बच्चे को आराम पड़ता है, बिकॉज इसमें लैवेंडर ऑयल जैसी चीज़ें भी हैं जो रिलैक्सेशन देती हैं, बच्चा थोड़ा सो भी अच्छे से पाता है। नाउ ये मेडिकेशन आपके बच्चे को जब बहुत ज़्यादा चेस्ट और कफ की कंडीशन है उसमें रिलीफ प्रोवाइड ज़रूर करता है, पर ऐसा नहीं है कि ये 100% आप इसको इलाज मान सकते हैं। बच्चे की कंडीशन माइनर हो या मेजर हो, आपको हमेशा डॉक्टर के साथ सलाह कर लेनी चाहिए और उन्हें पूछ लेना चाहिए कि आपके बच्चे के लिए क्या ये सूट करेगा कि नहीं करेगा, साथ में इस्तेमाल करने के लिए। ये एक एडिशनल बेनिफिट की तरह आपके लिए काम आ सकता है। तीसरी चीज़ जो मैं आपसे एक और मेन चीज़ बताना चाहूँगी वो ये है कि इस प्रोडक्ट को आप इन्हेलेशन में नहीं डाल सकते, क्योंकि यूजुअली मेंशन किया जाता है अगर ये इन्हेलेशन के लिए बनाया गया है कि बच्चे को स्टीम दे रहे हैं तो उसमें डाल दिया और बच्चे को स्टीम दिलवाया। सो ये उस सब यूजेज के लिए नहीं है, ये सिर्फ एप्लीकेशन के यूज़ के लिए है, तो उसी लिए यूज़ करनी है। नाउ इस प्रोडक्ट से रिलेटेड अगर आप कुछ और भी समझना चाहते हैं, आपके कुछ सवाल हैं, तो आप मुझे कमेंट में वो सवाल छोड़ सकते हैं। मैं आपके उन सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगी और आपको उनको और आसान तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगता है, आपके पर्सनल एक्सपीरियंस कैसे हैं, वो भी आप शेयर कर सकते हैं। एंड थैंक यू सो मच। अब हम नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको मिलेंगे जल्द ही।
बाय बाय, थैंक यू।